बच्चों चलिए आज एक क्वेश्चन करते हैं जो हर एक एग्जाम में पूछा ही पूछा जाता है, चाहे वो एसएससी का एग्जाम हो या रेलवे का एग्जाम हो, जो कि है सीरीज का क्वेश्चन। तो आप देखिएगा 1 2 3 4 आपको दे रखा है पहले फिगर में, और अगर आप फोर्थ फिगर में जाएंगे तो सेम आपको 1 2 3 4 1 2 3 4 दे रखा है। वैसे ही देखिएगा सेकंड एंड फिफ्थ फिगर को, सेकंड एंड फिफ्थ को अगर हम देखेंगे तो 3 2 4 1 3 2 4 1 दे रखा है। तो अगला फिगर हमारा क्या होगा, अगला फिगर हमारा ऐसा होना चाहिए जहां पर ये सेम चीज आपका रिपीट हुआ। तो किस में रिपीट हुआ है, क्या पहले ऑप्शन में, बिल्कुल भी नहीं। क्या सेकंड में, बिल्कुल भी नहीं। अगर हम थर्ड में देखेंगे 4 2 3 1, बिल्कुल भी नहीं। 4 2 1 3, तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसी तरीके की और बेहतरीन टिप्स के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। थैंक यू वेरी मच।